सुबह के समय पक्षियों की चहचहाहट काफी मनोहर लगती है। पक्षियों का अपना एक अलग जीवन और संघर्ष होता है। तो आइए आज जानते हैं पक्षियों के बारे में कुछ ऐसी रोचक बातें जो शायद आपको अभी तक नहीं पता होगी। प्रति वर्ष करीब 1000 पक्षियों की शीशे की खिड़कियों से टकराने के कारण मौत हो जाती है। पूरी दुनिया में पक्षियों की करीब 8650 प्रजातियां पाई जाती है, जिनमें से 1230 भारत में है। अंटार्कटिका मेनलैंड में सबसे कम पक्षी पाए जाते हैं। यहाँ सिर्फ 11 प्रजातियां ही नियमित रूप से प्रजनन करती है। कबूतर की करीब 255 उप प्रजातियां हैं, जिनमें गुलाब कबूतर सबसे दुर्लभ है। आज के समय में गुलाबी कबूतरों की संख्या सिर्फ 20 रह गई है। न्यूजीलैंड में कई ऐसे पक्षी हैं जो नेत्रहीन है। शुतुरमुर्ग के अंडे को अगर उबाला जाए तो उसे पूरी तरह से उबलने में करीब 4 घंटे लगते हैं। लाल कर्णपाली वाली मुर्गियां भूरे अंडे देती है, जबकि जिन मुर्गियों की सफेद कर्णपाली होती है वो सफेद अंडे देती है। शुतुरमुर्ग काफी शक्तिशाली होते हैं और इनके पैरों में इतनी जान होती है कि ये अपने लात से शेर को भी घायल कर देते हैं। बदक के पैरों में रक्त और तंत्र वाहिकाएं नहीं होती और इसी कारण इन्हें ठंडे पानी में भी ठंड का एहसास नहीं होता। हमिंग बर्ड एकमात्र ऐसा पक्षी है जो उल्टी दिशा में भी उड़ सकता है। दुनिया भर की चिड़ियों में सबसे ज्यादा पंखों का फैलाव करने वाला पक्षी है अल्बाट्रॉस, जिसके पंखों का फैलाव 11 फीट 11 इंच तक हो सकता है। उल्लू अपनी आंखों को इधर उधर नहीं घुमा सकते, जबकि वो अपनी गर्दन और सिर को 270 डिग्री तक घुमा सकते हैं। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि बाज की चोंच बंदूक की गोली से भी दुगनी ताकतवर होती है। क्या आपको पता है कि पक्षियों में स्वाद ग्रंथियां नहीं होती और इसी कारण इन्हें किसी भी चीज का स्वाद महसूस नहीं होता। पूरी दुनिया में करीब 1 खरब पक्षी है। बाज की आंखें सबसे तेज होती है। आपको जानकर हैरानी होगी कि शिकारी पक्षियों की नजरें इंसानों की आंखों से भी 8 से 10 गुना ज्यादा तेज होती है। बाज दुनिया का सबसे तेज गति से उड़ने वाला पक्षी है, जो करीब 180 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ सकता है और डाइव करते समय उसकी रफ्तार 360 किलोमीटर प्रति घंटा हो सकती है। गिद्ध सबसे ऊंचाई तक उड़ने वाला पक्षी है, जो करीब 11,274 मीटर ऊंचाई तक उड़ने की क्षमता रखता है। शुतुरमुर्ग दुनिया का सबसे तेज रफ्तार से दौड़ने वाला पक्षी है। इसकी दौड़ने की रफ्तार करीब 72 किलोमीटर प्रति घंटे तक होती है। गरुड़ काफी शक्तिशाली होते हैं और इसी कारण ये सबसे ज्यादा वजन उठाकर उड़ने वाला पक्षी है। ये करीब 4 से 5 किलोग्राम तक का वजन उठाकर उड़ सकता है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स करके जरूर बताएं और साथ ही इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ।